पिटे अंधाराचे जाळे झाले मोकळे आकाश दरी खोऱ्यातून वाहे एक प्रकाश प्रकाश फिटे अंधाराचे जाळे झाले मोकळे आकाश फिटे अंधाराचे जाळे हेलो नमस्ते आई एम श्रीधर फडके प्लीज वॉच मी ऑन यू इंडिया टीवी। नमस्कार वी हैव द फेमस मराठी म्यूजिक कंपोजर श्रीधर फडके राइट हियर विद अस इन एथरटन फॉर अनदर बिग हिट यू नो ही इज on his national tour. He has arrived all the way from Cincinnati to Atherton, California, and we are so looking forward to this beautiful concert. Welcome Sridharji to Yo India TV with me, Jasleen. How's the feel here in California? I do like California because this is not my first trip to California. This is, I think, third or fourth. So I really enjoy the weather, the people, and overall atmosphere. Environment is good. Mm-hmm. And people here are, I mean, the Marathi, normally my programs are in Marathi, mm-hmm. So we call them Rasik Mandali, mm-hmm. So they come and they enjoy the music, yes. So, you know, your profile, as I look at it, I'm personally blown away with it. You being an executive director in Air India in IT, you know, I know you probably retired in 2009 or something, 2008. Yes. And then you have continued with your music compositions, 3 Filmfare Awards, Marathi for the best music. I think that's a record-breaking success. So how did you balance the two? No, when I was in IT field, I mainly concentrated only on IT. Because that's my, I like that job because I did my master's here in computer science, mm-hmm. Way back in 74-75. Mm-hmm. And then I went back to India, Bharat, and I joined Air India as a programmer analyst, and then gradually I became head of the department. And I enjoyed the work there, the work culture there, and the experience which I got in IT. But other than that, this was my passion at that time. This was not my business. Now, after retirement, I don't want to call it as a business, but I enjoy what I am doing now, composing the music, then performance, music, concerts and all. And about 3 Filmfare Awards, the first one was on the Marathi film Varsa Lakshmisa. And the song, the lyrics were by famous Marathi poetess Mrs. Shanta Shelke, and the songs were sung by Anuradha Ji Paduwal.
That was way back in 90s. So tell us a little more background about how you got associated with that movie. No, actually, the producer and director, both of them, they approached me and they wanted to know, whether I can compose the music or I'm interested in composing the music for that film. I said yes, because that is the story is about a girl who gets married with a farmer. And the period is 1942, जहाँ अपने देश की जो स्वतंत्रता की ये चल रही थी वो तो. एंड देन बेसिकली द ऑल सॉन्ग्स आर वो क्या बोलते हैं मराठी में बोलते हैं ग्रामीण यानी बिलोंगिंग टू द रूरल एंड द ब्रिट एरिया. यस एंड आई एंजॉयड दैट म्यूजिक. इट वॉज ऑल टूगेदर डिफरेंट टाइप ऑफ जॉनर. So what is your genre anyway? Would you describe it as more semi-classical? Semi-classical, yes. Mm-hmm. Because in 1992, famous singer Asha ji, she sang for me. She sang 8 songs and that album was known as Ruti Hirwa. Rutu. Mm-hmm. Hirwa. Hirwa means green. Mm-hmm. It's about... क्या बोलेंगे रेनी सीजन बरसात मानसून नॉट मानसून बरसात दैट वाज वन सॉन्ग वाज ऑन दैट एंड इट बिकम सुपर ड्यूपर हिट. ऑल द 8 सॉन्ग्स वर सुपर ड्यूपर हिट. एनी महाराष्ट्रियन इफ यू कैन आस्क देम अबाउट ऋतु हिरवा आई थिंक दे विल डेफिनेटली टेल यू दैट ये बहुत अच्छा गाने है. आई मीन दैट इज बिकॉज ऑफ माय पिताजी के आशीर्वाद. What were your learnings from your father, because he has been a famous singer as well? Yes, actually जो बोलते हैं ना संस्कार, वो संस्कार इम्पोर्टेंट है. यानी आप तो गाना सीखते हैं, म्यूजिक डायरेक्शन सीख नहीं सकते, लेकिन गाना सीख सकते हैं, क्लासिकल सीख सकते हैं, म्यूजिक डायरेक्शन नहीं सीख सकते. इट हैज़ टू बी क्रिएटेड बाई योर सेल्फ. आई मीन इट शुड कम इन योर माइंड द ट्यून लाइक पोएट लिरिक्स. तो मैं चाइल्डहुड से मैंने देखा है कि हमारे घर में सब कंपोजिशन चल रहे थे एंड माय फादर वाज वेरी बिजी इन मराठी फिल्म बेसिकली. तो उसके सब कान में जाता था सब सुर और वो बहुत अच्छा लगता था. हमारे घर में लता जी आती थी, आशा जी आती थी, रफ़ी साहब आते थे, मुकेश जी आते थे. तो ऐसे अच्छा लगा. और मेरी माँ बहुत हिंदी में बहुत इन 1942 to 1949 शी सैंग इन हिंदी फिल्म्स एंड विथ रफी साहब. एनी फेमस सॉन्ग्स? नदिया के पार है, मोरे राजा हो ले चल नदिया के पार, यानी तुम हमारे हो ना हो हमको तुम्हारा यासरा, ये साजन का. और एक है शहीद फिल्म थे गुलाम हैदर, उनका म्यूजिक था. बचपन की याद धीरे धीरे प्यार बन गई.
एक फुलवारी अब गुलजार बन गई बचपन की याद कहा ना जाए तुम भी नजर चैन ना आए रैन ना भाए नैन घबराए दुनिया पति तेरी हालत वैसी की वैसी तेरी ऐसी की You're from such a musical background, तो इतने legends से जब आपका शुरू से बचपन से मिलना हुआ तो क्या कुछ ना कुछ टिप्स मिलते रहे होंगे जो आपको लाइफ में बाद में काम आए नहीं टिप्स दिए नहीं उन्होंने किसे लेकिन उनका जो काम करने का जो तरीका था वो बहुत अच्छा था यानी जो जो लोग आते थे मेरे पिताजी भी दे वेर वेरी सिंसियर देर वर्क एंड हार्ड वर्किंग गाना अगर गाने में अभी कैसे होता है आपको मालूम होगा कि ये साइज़ के रूम में रिकॉर्डिंग होता है ना अभी कंप्यूटराइज हो गया पहले वैसे नहीं था वो स्पूल पे रिकॉर्डिंग होता था तो स्पूल पे रिकॉर्डिंग होता था तो एक गाना अगर आप चालू करेंगे तो विदाउट मिस्टेक यू हैव टू कंप्लीट द सॉन्ग इन वन गो एंड नो रिपीट्स नहीं रिपीट अगर किसने गलती की तो करना पड़ेगा द होल सॉन्ग एंटायर सॉन्ग एंटायर सॉन्ग एंड सो ऑल म्यूजिशियंस वेर ऑल्सो वेरी सिंसियर and hard working my father and all of them were I mean that was it's called golden period yeah in the music Marathi. So IT has definitely made the life much easier especially with the introduction of generative AI I don't know what all can be copied and delivered seamlessly I will tell you about the AI I don't know about generative AI in detail but my a film has been produced on my father's life it has won 3 awards recently which movie Swaragandharva Sudhir Phadke it's in Marathi तो उनको मराठी वो फिल्म को अभी रिसेंटली मद्रास फिल्म फेस्टिवल इंडिपेंडेंट फिल्म फेस्टिवल में अवार्ड मिले और स्वीडिश फिल्म फेस्टिवल में दो अवार्ड मिले वेरी नाइस सो दैट इज लाइक अबाउट द बायोग्राफी ऑफ योर फादर यस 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 एंड देन आई सजेस्टेड टू द प्रोड्यूसर दैट प्लीज डू नॉट रिकॉर्ड एनी न्यू सॉन्ग यूज द ओल्ड सॉन्ग्स विच वर संग बाय माई फादर कंपोज बाय माई फादर और आशा जी और सुमन कल्याणपुर जी एंड ही एग्रीड तो एच एम ई ने सारे का मैंने ट्रैक्स दिए तो हमने ए आई रिकॉर्डिस वॉज वेरी इंटेलिजेंट तो उन्होंने ए आई यूज करके ही सेपरेटेड द वॉइस फ्रॉम द ट्रैक हाँ एंड देन प्रोसेस्ड इट अगेन क्या बात है मतलब बिल्कुल एक नया वर्जन उस सॉन्ग को मिला यू नो द सेम सोल इन अ न्यू बॉडी अभी कैसे है अभी 5.1 का जो साउंड सिस्टम रहती है ना थिएटर्स में वैसे हुआ अभी जे माझ्या मनाला भावतं ते माझ्या संगीतातून माझ्या गळ्यातून उतरतं मी मुंबईहून आलो मी गायक आहे रेडिओवर गातो तुम्ही एखादा गाण्याचा कार्यक्रम माझा करू शकता का गाणं बिणं काही नकोय आम्हाला सुधीर तुझ्या जीवाचे तू फार हाल करून न घेता आता मुंबई सोडावी हा एवढाच एक पर्याय तुझा गळाच आता तुला जगवेल पदोपदी सोसलेल्या जाणीवेतून ती अर्थता माझ्या स्वरात उतरते उसका नाम रे आया गोकुल में संघाबद्दल प्रेम निष्ठा विश्वास दाखवलायस ना मग आम्ही सगळे जण तुला एकटे कसे काय सोडू माझ्या राष्ट्रप्रेमाला ललिताबाईंनी कायम साथ दिली श्रीधरचं काय करायचं ते मी बघते पण मी तुम्हाला एकट्याला जाऊ देणार नाही एवढं नक्की तो जो आपके अभी फिल्म फेयर अवार्ड्स में मैं थोड़ा और एक दो सवाल पूछना चाहूंगी यू नो जो बेस्ट म्यूजिक आपको मिला पुत्रवती के लिए 1996 तो ये फिल्म कुछ बताएं ये मूवी आपको कैसे मिली और कैसे आपने स्टोरी लाइन में कैसे सोचा कि ये म्यूजिक बेस्ट रहेगा कैसे है कि इट वॉज इट बेसिकली ट्रेडिशनल फिल्म थे वो स्टोरी थी तो व्हेन आई बिकॉज आई नो हाउ माय फादर यूज टू कंपोज आफ्टर क्या स्टोरी सुनने के बाद वैसे ही मैंने किया एंड देन आई कंपोज द ट्यून्स एंड देन पहले प्रोड्यूसर को और इनको दिखाया सुनाया क्या डायरेक्टर को तो उन्होंने जब हाँ कहा तो मैं बट ऐसा है कि मेरी एक धारणा है कि जब तक अनलेस आई एम माई सेल्फ सैटिस्फाइड आई विल नॉट गो अहेड कोटी
और लेकरू के बारे में भी कुछ बताएं, क्या मेमोरीज हैं आपको? लेकरू इज अबाउट स्मॉल किड, वो क्या उनको वो घर से वो बाहर जाता है तो फिर उसकी कैसे हालत रहती है? टू होमलेस किड्स दे फाउंड हिम एंड देन दैट दे रेज्ड हिम एंड दैट्स द लेकरू मींस स्मॉल किड दैट ट्यून्स बनाते हैं, कुछ सैडनेस होती है ऑर्फन के लाइफ में, डेफिनेटली देर विल बी सम सैड पार्ट, यू नो, एंड हाउ ही केम आउट ऑफ हिज चैलेंजेस, यू नो, बिकॉज लाइफ इज़ अ स्ट्रगल, सो आई कैन अंडरस्टैंड व्हाट इट इज़, बट व्हेन यू मेक योर ट्यून्स, व्हेन यू कंपोज म्यूजिक, व्हाट आर द पॉइंट्स यू हैव इन माइंड, एंड डू यू लाइक सेट योर सेल्फ अपार्ट फ्रॉम अ रूटीन एंड सेट लाइक इन अनदर रूम और क्लोज टू द नेचर टू कंपोज म्यूजिक? ऐसा कुछ नहीं है. ऐसा है कि डायरेक्टर ने जो उनको चाहिए, व्हाट ही वांट्स एग्जैक्टली द कंपोजर हैज टू गिव एंड व्हाट रिक्वायरमेंट, फिल्म की रिक्वायरमेंट क्या है, देन नॉर्मली कैसे होता, मैं भी ऐसा करता था कि उनको वो स्टोरी जो होती है उनकी, वो सीन कैसा है, का क्या वो लिरिक्स में क्या होने चाहिए, एंड अकॉर्डिंगली यू कंपोज द ट्यून, है ना, डिपेंडिंग अपॉन द सीन एंड द मूड एंड एवरीथिंग. ऐसे मैंने किया. तो कुछ गा के बताना चाहेंगे कोई आपके दिल के जो करीब हो? लेकरू का नहीं भी, मतलब कोई भी. मेरा एक अभी सुरेश वाडकर जी ने गाया है, संत एकनाथ जी का अभंग है, ओंकार स्वरूपा सद्गुरु समर्था, ओंकार स्वरूपा सद्गुरु समर्था, अनाथांचा नाथा तुझ नमो. ओमकार स्वरूपा एल्बम में ये देवाची द्वारी जो आपने ट्यून बनाई, बट ट्यून काफी पॉपुलर थी, डिवोशनल ट्यून है वो. मैंने बनाई थी यूएस में 50 इयर्स बैक व्हेन आई वाज स्टडिंग, तो तब मैंने बनाई थी वो संत ज्ञानेश्वर जी का अभंग है वो, एंड मैंने कंपोज किया. मैं आई वाज इन न्यूयॉर्क देन, एंड देन माय पिताजी, माय फादर विजिटेड न्यूयॉर्क एंड फॉर सम प्रोग्राम, सो मैंने उनको रिक्वेस्ट की कि मैंने इसे ऐसा गाना बनाया, आप सुनेंगे? मैंने सुनाओ, तो मैंने सुनाया, तो बाद में उन्होंने ऐसा ऐसे किया, तो मुझे लगा कि अच्छा लगा, उनको ठीक पसंद है गाना, तो मैंने फिर थोड़ा सा पूछा कि आप गाएंगे प्रोग्राम में, तो बोले फिर से दो बार तीन बार सुना, देन इन वन डे ही प्रैक्टिस द सॉन्ग एंड ही सैंग इन दैट कॉन्सर्ट. क्या बात है. तो इतने टाइम से आपके इतने फैंस हैं, इतने कदरदान हैं, इतने हाईफाई लोग जो इंडस्ट्री के हैं, आई थिंक यू आर वेरी क्लोजली रिलेटेड टू एसोसिएटेड विद देम, एंड यू नो, जैसा कि आपने बताया आपके घर में भी उनका आना जाना था, तो कैसा आप डिस्क्राइब करेंगे, यू नो, योर लाइफ इन एयर इंडिया, और मे बी आई शुड रादर से योर लाइफ एज एन आईटी एग्जीक्यूटिव versus music. I really enjoyed my job. And काम का प्रेशर का बहुत था,
He's my friend, actually my schoolmate. So he knows, and he's also in IT field. He was in, now he's retired, I think. तो आई टी फील्ड में जाने तो आपको कुछ 24/7 काम करना पड़ता है. There is no there is no room for music, but weekends में maybe you used to find time. कभी कभी क्या होता था, शाम को रात को 8:30-9 बजे घर आने के बाद अगर कोई ट्यून आ गई ना मन में, धुन आ गई, सो इट रिलीव्स जो प्रेशर था, प्रेशर वो कम हो जाता है. बट दैट्स अ क्रिएटिविटी बेसिकली. तो रियल म्यूजिक डायरेक्टर वही है जो 8:30-9 बजे दिन भर का प्रेशर लेके बिल्कुल जब थका हुआ है तब भी उसको ट्यून सूझ रही है दिमाग में. आई मीन दैट्स रियली रिमार्केबल. इफ दैट विल बी एनी अदर पर्सन प्रॉब्ली दे विल जस्ट गो टू स्लीप एंड वेक अप अगेन एंड गेट रेडी फॉर द नेक्स्ट डे. बट रियली रियली फिनोमिनल. मैं आपसे पूछना चाहूंगी, फिटे अंधाराचे जाले, क्या खूबसूरत सॉन्ग है. क्या आपने उसकी ट्यून बनाई, आई थिंक, एंड दैट वाज इंस्ट्रूमेंटल इन गेटिंग यू लक्ष्मी जी पौले आल्सो, वंडरफुल मूवी, योर डेब्यू मूवी. तो कुछ मेमोरीज बताएं. एक्चुअली दैट इट वाज नॉट अ फिल्म सॉन्ग, इट वाज जस्ट अ सॉन्ग डिस्क्राइबिंग द नेचर एंड एवरीथिंग, बस रिटन बाय सुधीर मोघे. एंड सो मैं कंपोज कर रहा था घर में बैठ के, ऐसे संडे था तो हमारे घर में एक डायरेक्टर आ गए मेरे पिताजी के साथ उनकी नए फिल्म के लिए. तो उनकी बात हो गई और वो बोले बाद में, ये आपका जो बेटा कर रहा है गाना वो हमें मिल सकता है क्या फिल्म में. तो मेरे पिताजी ने कहा कि वो कैसे पॉसिबल है कि उनका गाना है. तो ऐसा करो तुम, ही विल डू द कंपोजिशन, ही विल डू द म्यूजिक फॉर द फिल्म एंड आई एम देयर. तो ऐसा मुझे, और देन इट वॉज अ डुएट सॉन्ग, फिल्म में डुएट हो गए. तो मैंने पिताजी से कहा आप तो गाएंगे ही, लेकिन अगर आशा जी को आप बुलाएंगे तो आशा जी आ गई, फिर दोनों ने गाया. फिटे अंधारा से जाले झाले मोकळे आकाश, फिटे अंधारा से जाले झाले मोकळे आकाश, दरी खोऱ्यातून वाहे एक प्रकाश प्रकाश, फिटे अंधाराचे जाळे झाले मोकळे आकाश. क्या बात है. तुम ऐसा लगता है कि आपके काफ़ी सॉन्ग सुरेश वाडकर और आशा जी ने गाए हैं, तो कुछ जिक्र करेंगे इस बारे में, कौन कौन से सॉन्ग्स हैं, कैसे कैसे, मतलब वो उनके बकेट में. सुरेश वाडकर जी ने अभी एक मेरा गाना गाया है, वो सब मराठी में भावगीत कहते हैं उनको, तो वो तुला पाहिले मी नदीचा किनारे, दैट वॉज रिटन बाय ग्रेस, पोएट नेम इज ग्रेस. And then he sang many devotional songs for me, like Omkar Swarupa, or Santa Namdev ji ka Vithal Nama Sare Taho. Wo aise aise, or around 20-25 songs he sang. Shankar Mahadev ne, Mahadev ji ne bhi gaya hai. Richa Sharma ji ne bhi gaya hai. Kaun se wala song? Marathi gana hai abhi mujhe. Aur unke diction was purely 100% Marathi. Marathi mein kya cha hota hai, ala hota hai. वैसे उन्होंने करेक्टली उन्होंने प्रोनाउंस किया है निचली में. क्या बात है. तो आज भी आपके सॉन्ग्स जो हैं इतने लाइवली हैं, इतने सुंदर हैं, मैं कहना चाहूँगी एवरग्रीन हैं, एंड वी आर सो लुकिंग फॉरवर्ड टू दिस कॉन्सर्ट. लेकिन जो कॉन्सर्ट अभी 5 डायमेंशंस ये जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने किया, सब
पूरा यूएस का टूर कर रहा हूँ मैं। तो अभी तक कैसा रिस्पांस मिला? बहुत अच्छा मिला, बहुत अभी। कहाँ कहाँ आपके शोज हो चुके? पहला हुआ शार्लेट में, देन फिलाडेल्फिया, देन न्यू जर्सी में हुआ, देन क्लीवलैंड, सिनसिनाटी, आज यहाँ है, कल लॉस एंजलिस में, कल है ऐसे। सारे रोज से तेरी ही, सारे रोज से तेरी ही, नवा सुवास सुवास फिटे अंधारा से जाए, झाले मुखे आकाश। 74 years on 9th September. Yes. Belated happy birthday. We really love for you to be here. लेकिन आपके जो compositions की list मैं देख रही हूँ, जो खूबसूरत जो hit songs हैं, बहुत ही हृदय स्पर्शी, घरा बाहर, पुत्रवती एंड लेकरू के बारे में हमने बात की, वारसा लक्ष्मीचा, we talked about it, विश्व विनायक, भावधाराज, स्वरवेल, गजवदन सुंदर, ओमकार स्वरूपा, अबोलीच, अबोलीचे बोल, घनबर से, हल्का सा, हे गगना, तेजो में, नादव में, काही नाद ब्रह्मा, तेजो में नाद ब्रह्मा, काही बोलाया चे आहे, तल्लीन गोविंदे, सुरवर सुरवरद रामा, फिटे अंधाराचे जालेस, संगीत मनमोही हरे, रत रे गुरुचरणी, अवघा विठलु, लीलाव सकर गंधार हा, साकार गंधार हा, सदा फुली। तो इतनी लंबी लिस्ट है जो हिट सॉन्ग्स आपके इंटरनेट पे अवेलेबल हैं, बट किसी के बारे में कोई बात जो आपके दिल के बहुत करीब हो, क्योंकि मेमोरीज तो बहुत होंगी, बट यू नो कुछ बातें याद रह जाती हैं। एक एक ही मैं वो बात कहना चाहता हूँ, मेरा ऋतु हिरवास सॉन्ग जो मैं अबाउट बोलते बारिश, बरसात के बारे में, वेरी पॉपुलर, इट इज़ स्टिल पॉपुलर। तो एक वन पर्सन केम टू मी, ही अटेंडेड द कॉन्सर्ट एंड ही वॉज ब्लाइंड, तो आके बोले कि ये गाना सुनने के बाद जो रंग रहते हैं ना, रंग होते हैं, वो क्या होते हैं उसके आइडिया उनका। बहुत बहुत धन्यवाद। एनी फाइनल वर्ड्स टू ऑल द व्यूअर्स? अभी गणेश उत्सव हो गया है, दिवाली आ रही है, तो सबको दिवाली की शुभकामनाएं है, नवरात्र की शुभकामनाएं है, एंड अभी नवीन नया बरस, न्यू ईयर विल आल्सो कम, सो न्यू ईयर बेस्ट विशेस टू देम। थैंक यू सो मच।